हेलो एवरीवन, इन आवर प्रीवियस लेक्चर वी नो अबाउट द कैरेक्टरिस्टिक रिएक्शन ऑफ द कार्बोनाइल कंपाउंड और वी कैन से वी डील्स विद द केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ द कार्बोनाइल कंपाउंड इन विच द फर्स्ट रिएक्शन इज द न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन इन विच द फर्स्ट रिएक्शन इज द न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन We know that it is the characteristic reaction of carbonyl compound. If examiner ask you write the name of the characteristic chemical reaction of carbonyl compound, then we say it is the nucleophilic addition reaction. And we already understood about the why the carbonyl compound show the nucleophilic addition reaction and strong nucleophile and weak nucleophile. For the weak nucleophile, reaction is carried out in the acidic medium, which increase the electrophilicity of the carbonyl carbon. In this lecture, we take the some example of nucleophilic addition reaction or we can say carbonyl compound show the nucleophilic addition reaction which type of the compounds. But before this, we want to know about the reactivity of carbonyl compound. Reactivity of carbonyl compound with respect to nucleophilic addition reaction. This is our first topic. We know that carbonyl compound show the nucleophilic addition reaction and what is the reason, which is already discussed in previous lecture. And today we discuss about the reactivity order of carbonyl compound with respect to nucleophilic addition reaction. And we know that the nucleophilic addition reaction is the characteristic reaction of carbonyl compound. The reactivity of carbonyl compound with respect to nucleophilic addition reaction depends upon the two factor. First is the plus I effect, which is also called the inductive effect, and second is the steric effect, and second is the steric effect. Is that clear? Let's see. C double bond O, suppose both are the hydrogen with C double bond O, and again is the hydrogen and one alkyl group, or we can say it is the CH3, and again both are the CH3. Clear? And we want to know that nucleophile which have the negative charge attack on that carbon atom, nucleophile attack on that carbon atom, and nucleophile attack on that carbon atom. Then see the nature of C double bond O. We know that due to the electronegativity difference of carbon and oxygen, electron density or electron crowd transfer to the more electronegative atom oxygen, therefore it bears the partial positive charge and it contain the carbon contain the positive charge. This is the reason nucleophile attack on that carbon atom. It means इस कार्बन पर जितना ज़्यादा पॉजिटिव होगा उतना ही जल्दी न्यूक्लियोफाइल अटैक होगा. मोर पॉजिटिव चार्ज ऑन कार्बोनाइल कार्बोनाइल कार्बन विच अट्रैक्ट द न्यूक्लियोफाइल इन मोर अट्रैक्टिव वे. इस कार्बन पे कार्बोनाइल कार्बन पे जितना पॉजिटिव चार्ज होगा उतना ही इस न्यूक्लियोफाइल के इस कार्बन पे अटैच होने की टेंडेंसी रहेगी. इज दैट क्लियर? देन आई कैन से द मोर पॉजिटिव चार्ज और कार्बोनाइल कार्बन more attraction power to the nucleophile. Is that clear? These are the both hydrogen on carbonyl carbon. In this compound it have the one hydrogen and other is the CH3, and we know that CH3 show the plus I effect which push the bond electron towards the other atom. जो आपका CH3 है वो प्लस आई इफेक्ट शो करता है. व्हाट इज द मीन बाय प्लस आई इफेक्ट? प्लस आई इफेक्ट का मतलब ये है कि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को अपने से वो क्या कर रहा है, डिपार्ट कर रहा है, दूर भेज रहा है. क्लियर? इट मींस इस कार्बन पे जो पॉजिटिव चार्ज था उस पॉजिटिव चार्ज में क्या आ रही है, कमी आ रही है. क्यों आ रही है? बिकॉज ड्यू टू द प्लस आई इफेक्ट ऑफ दिस CH3, दिस CH3 ट्रांसफर द नेगेटिव चार्ज टू दिस कार्बन एटम. इट मीन्स द पॉजिटिव चार्ज ऑफ दिस कार्बोनाइल कार्बन डिक्रीजेस. क्लियर? इन दिस केस टू एल्काइल ग्रुप आर प्रेजेंट ऑन कार्बोनाइल कार्बन. क्लियर? विच ट्रांसफर द इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ऑन कार्बोनाइल कार्बन. इट मीन्स दिस पॉजिटिव चार्ज डिक्रीजेज, और वी कैन से दिस कार्बोनाइल कार्बन
आर मूव टू नेगेटिव चार्ज। देखिए यहाँ पे कहने का मतलब ये है, ड्यू टू द प्लस आई इफेक्ट द इलेक्ट्रोफिलिसिटी ऑफ कार्बोनाइल कार्बन इज डिक्रीजेज। ड्यू टू द प्लस आई इफेक्ट द इलेक्ट्रोफिलिसिटी, वी नो दैट एनी स्पीसीज कंटेन द पॉजिटिव चार्ज देन इट शो द इलेक्ट्रोफिलिसिटी। और जब इस पे क्या लगे हुए हैं, मिथाइल ग्रुप लगे हुए हैं, देन मिथाइल ग्रुप पुश द इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ऑफ दिस बॉन्ड टुवार्ड्स द कार्बन एटम, इट मींस द पॉजिटिव चार्ज ऑफ द कार्बन डिक्रीजेज, और वी कैन से द इलेक्ट्रोफिलिसिटी ऑफ कार्बोनाइल कार्बन डिक्रीजेज एंड इट हैव द टू एल्काइल ग्रुप, इट मींस टू प्लस आई इफेक्ट ऑपरेट ऑन दिस कार्बन एंड द इलेक्ट्रोफिलिसिटी ऑफ दिस कार्बन एटम विल बी डिक्रीजेज। इट मींस देर आर द डिक्रीमेंट इन द पॉजिटिव चार्ज, देर आर द मोर डिक्रीमेंट इन द पॉजिटिव चार्ज, सो वी कैन से इफ आई प्लेस्ड ओनली वन न्यूक्लियोफाइल इन दिस मिक्सचर, सपोज कीजिए मेरे पास ये कोई कंटेनर है एंड आई टेक द थ्री ऑर्गेनिक कंपाउंड एंड पुट इन दिस मिक्सचर ओनली द वन न्यूक्लियोफाइल, then this nucleophile attack only and only in first carbonyl compound because the electrophilicity of this carbon atom is greater than remaining two carbonyl compound. Why? Due to the 1 plus I effect, their electrophilicity or positive charge decreases, which less attract the nucleophile. और यहाँ पे क्या हो गया आपके पास, पॉजिटिव चार्ज में और ज्यादा डिक्रीमेंट आ गया ड्यू टू द प्लस आई इफेक्ट ऑफ टू एल्काइल ग्रुप। सो वी कैन टेक ए कॉन्सेप्ट, हम यहाँ क्या कर सकते हैं, कॉन्सेप्ट का फॉर्मेशन कर सकते हैं। कॉन्सेप्ट फॉर्मेशन क्या है, ऑन इंक्रीजिंग द प्लस आई इफेक्ट ऑन कार्बोनाइल कार्बन द रिएक्टिविटी ऑफ कार्बोनाइल कार्बन डिक्रीजेज विद रेस्पेक्ट टू न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन। आउट ऑफ दीज this is more reactive and this is less reactive, is that clear? Totally if we say on increasing the alkyl group on carbonyl carbon which push the electron density towards the carbon atom, it means there are the decrement in the positive charge of the carbonyl carbon which less attracted by the nucleophile, jo nucleophile ko kya karega, less attract karega, aur main kya keh sakta hu, due to the plus I effect the electrophilicity of carbonyl carbon decreases, clear? It means the reactivity of nucleophilic addition reaction decreases, this is the first फैक्टर विच अफेक्ट द इलेक्ट्रोफिली विच अफेक्ट द रिएक्टिविटी ऑफ कार्बोनाइल कंपाउंड विद रेस्पेक्ट टू न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन। वी कैन से न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू प्लस आई इफेक्ट, इज दैट क्लियर? दिस इज द ऑर्डर एच एच सी डबल बॉन्ड ओ, इट इज द फॉर्मल्डिहाइड and it is the acetaldehyde and other is the acetone CH3 and C double bond O and it is the acetone, clear? So this is the reactivity order and the new reactivity order of nucleophilic addition reaction directly proportional to plus I effect on increasing the plus I effect the positive charge on carbonyl carbon decreases or we can say the electrophilicity of carbonyl carbon decreases, therefore their reactivity with respect to nucleophilic addition reaction also decreases. Other factor is the steric factor. Let's we consider the steric factor. We know that the structure of carbonyl compound is the carbon, this is the double bond O and this is the one group and this is the other group, it is the sp2 carbon, it is the sp2 oxygen atom, it is the sp2 attached alkyl group or hydrogen, it is also the sp2, clear that? When nucleophile comes from the attack of nucleophile possible from only the backside in carbonyl compound due to the electron density increases on carbon atom because we know that oxygen atom already have two lone pair of electron, therefore
The attack of nucleophile from that side is not possible because the lone pair repel the negative charge of nucleophile. Suppose you have the larger group at both side of C double bond O, which restricts the attack of nucleophile. यदि कार्बोनाइल कार्बन के जो ग्रुप अटैच है वो कैसे है, यदि लार्जर ग्रुप है तो वो क्या करेंगे, इस न्यूक्लियोफाइल को आने के लिए यहाँ स्पेस प्रोवाइड नहीं करवाएंगे. इट मींस उन पर न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन क्या होगी, लेस रिएक्टिव होगी, कम मैनर के अंदर होगी. उनका जो रेट ऑफ रिएक्शन होगा वो क्या होगा, कम होगा. देन अगेन दिस कार्बन कंटेन ओनली द हाइड्रोजन एटम. This contain the one alkyl group and one hydrogen. This is the both are the alkyl group. Suppose we take C double bond O and this is the benzene ring and this is the CH3. It means more steric hindrance are created at this carbonyl carbon. Clear? Steric effect का मतलब यही है कि nucleophile को आने के लिए space मिलेगा या नहीं मिलेगा. वो कैसे पता चलेगा, कार्बोनाइल कार्बन से यदि लार्जर ग्रुप जुड़े हैं तो न्यूक्लियोफाइल का अटैक थोड़ा सा क्या हो जाएगा, यहाँ पे डिफिकल्ट हो जाएगा. इज दैट क्लियर. अब डिफिकल्ट हो जाएगा तो जो रिएक्टिविटी ऑर्डर है वो अपने आप ही क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा. वी कैन क्लियरली सीन इन दिस बोथ आर द स्मॉलर ग्रुप. इट मीन्स द अटैक ऑफ न्यूक्लियोफाइल इज वेरी इजीली एंड हियर द डिफिकल्ट वे. इट इज मोर डिफिकल्ट वे. इट मीन्स आवर कंक्लूजन इज लेस प्लस आई ग्रुप कंटेनिंग कंपाउंड, लेस प्लस आई ग्रुप कंटेनिंग ग्रुप ऑन कार्बोनाइल कार्बन एंड स्मॉलर ग्रुप फैसिलिटेट द रिएक्टिविटी ऑफ न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन. इज दैट क्लियर. स्टेरिक इफेक्ट जितना ज्यादा होगा उतनी ही कार्बोनाइल कार्बन की रिएक्टिविटी क्या होगी, डिक्रीज होगी. विच इज क्लियर सीन आवर एग्जाम्पल. दिस इज ऑल्सो अफेक्टेड बाई प्लस आई एंड स्टेरिक फैक्टर. दिस इज ऑल्सो प्लस आई एंड स्टेरिक फैक्टर. इज दैट क्लियर. सो वी कैन से द फॉर्मल्डिहाइड इज मोस्ट रिएक्टिव विद रेस्पेक्ट टू न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन एंड आफ्टर इट एसिटल्डिहाइड एंड आफ्टर इट एसीटोन. और वी कैन से द एल्डिहाइड इज मोर रिएक्टिव विद रेस्पेक्ट टू न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन देन कंपेयर ऑफ कीटोन ड्यू टू द लेस प्लस आई इफेक्ट एंड लेस स्टेरिक हिंड्रेंस. दैट इज द ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी ऑफ न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन. एंड वी कंसिडर द एग्जाम्पल ऑफ न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन ऑफ कार्बोनाइल कंपाउंड. कार्बोनाइल कंपाउंड शो द न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन विद हाइड्रोजन साइनाइड. सेकेंड इज द सोडियम बाइसल्फाइड NaHSO4 NaHSO3 एंड थर्ड इज द RMgX एंड फोर्थ इज द एल्कोहल. क्लियर. वी आर गोइंग टू रीड अबाउट द न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन. देखिए जब हमने केमिकल रिएक्शन ऑफ कार्बोनाइल कंपाउंड स्टार्ट किया देन वी लर्न कार्बोनाइल कंपाउंड शो द न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन एलिमिनेशन रिएक्शन, एसिडिक रिएक्शन, हैलोजिनेशन, ऑक्सीडेशन, रिडक्शन. क्लियर. इन विच वी डिस्कस द फर्स्ट टाइप ऑफ रिएक्शन न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन. देन वी लर्न वाई द कार्बोनाइल कंपाउंड शो द न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन. क्लियर. इन पुअर न्यूक्लियोफाइल और स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल. आफ्टर इट वी डिसाइड द रिएक्टिविटी ऑर्डर ऑफ न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन इन कार्बोनाइल कंपाउंड. एंड नाउ वी टेक द एग्जाम्पल ऑफ न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन ऑफ द कार्बोनाइल कंपाउंड एंड वी क्लियरली सीन एंड क्लियरली अंडरस्टूड अबाउट द एल्डिहाइड इज मोर रिएक्टिव विद न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन दैन द कीटोल. एंड कार्बोनाइल कंपाउंड शो द न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन विद फोर रेजेंट. इट इज द हाइड्रोजन साइनाइड, सोडियम बाइसल्फाइड, इट इज द GR, इट इज द एल्कोहल. सो वी लर्न वी टेक द एग्जाम्पल वन बाई वन. कार्बोनाइल कंपाउंड विद SCN, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन. फर्स्ट इज विद HCN, हाइड्रोजन साइनाइड. इट इज द C double bond O HCN, इट इज द न्यूक्लियोफाइल.
अटैक ऑन कार्बोनाइल कार्बन एंड इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ट्रांसफर टू ऑक्सीजन एटम एंड ऑक्सीजन बियर्स द पार्शियल नेगेटिव चार्ज विच कैप्चर दिस हाइड्रोजन देन इट कन्वर्ट सी ओ एच एंड साइनाइड इट इज द साइनोहाइड्रिन इट इज द साइनोहाइड्रिन विच इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कंपाउंड वाई बिकॉज ऑन एसिडिक हाइड्रोलिसिस दिस सी डबल सी ट्रिपल बॉन्ड एंड कन्वर्ट इंटू ओ एच एंड सी डबल ओ एच इट इज द एल्फा हाइड्रोक्सी एसिड इट इज द एल्फा हाइड्रोक्सी एसिड When carbonyl compound react with HCN, this is the example of nucleophilic addition reaction. Suppose examiner says that give an example of nucleophilic addition reaction of the carbonyl compound, then you take the carbonyl compound, react with HCN and form only the cyanoidine. Reaction on that place is the example of nucleophilic addition reaction and this is the final product when carbonyl compound react with HCN. एंड वी इंक्रीज द रिएक्शन हम यहाँ से क्या कर रहे हैं रिएक्शन को आगे बढ़ा रहे हैं ताकि हमारे पास एग्जामिनर कोई क्वेश्चन पूछे कि आप एल्फा हाइड्रोक्सी एसिड कैसे प्रिपेयर करोगे देन वी से बाय द एसिडिक हाइड्रोलिसिस ऑफ द साइनाइड सपोज सी ट्रिपल बॉन्ड एंड ऑन एसिडिक हाइड्रोलिसिस ऑल्सो नोन एज द कंप्लीट हाइड्रोलिसिस कंप्लीट हाइड्रोलिसिस इज दैट क्लियर And what happened when cyanide undergoes acidic hydrolysis or complete hydrolysis? It is the H2O. Complete hydrolysis means you have the excess amount of H2O. आपके पास क्या है? Excess amount of H2O है और आप चाहो जितने H2O को क्या कर सकते हो यूज कर सकते हो And we want to the 1, 2 and 3 H2O molecule because carbon and nitrogen have the triple bond between to each other. It is the HOH, it is the HOH and it is the HOH. Then NH3 liberated and carbon contain the 3OH group which is not stable at the one carbon atom. And यहाँ से क्या होगा आपके पास H2O molecule liberate हो जाएगा and it gives the C double bond OH. It means the acidic hydrolysis of cyanide gives the carboxylic acid. आपकी जो रिएक्शन थी वो यहाँ कहाँ तक थी केवल साइनोहाइड्रिन थी एंड साइनोहाइड्रिन पर हम एक ट्रीटमेंट और जानने की कोशिश कर रहे हैं वो क्या है साइनाइड इजीली कन्वर्टेड इनटू CWH बाय यूजिंग द कंप्लीट हाइड्रोलिसिस और हाइड्रोलिसिस इन एसिडिक मीडियम और हाइड्रोलिसिस विद डाइल्यूट HCl हाइड्रोलिसिस विद डाइल्यूट HCl डाइल्यूट HCl मीन्स अमाउंट ऑफ HCl इज लेस अमाउंट ऑफ H2O इज एक्सेस इट मीन्स यू हैव द एक्सेस अमाउंट ऑफ H2O देन इट गिव्स द कार्बोक्सिलिक एसिड लेट्स एग्जाम्पल ऑफ कार्बोनाइल कंपाउंड सपोज वी हैव LDIH सपोज एग्जामिनर सेड दैट कंप्लीट द फॉलोइंग रिएक्शन कंप्लीट द फॉलोइंग रिएक्शन CH3CHO plus HCN it form the A and H plus and H2O then what is the B identify the A and B or examiner say that complete the following reaction we know that it is the carbonyl compound and it is the hydrogen cyanide it is the hydrogen cyanide or we can write it is the methyl nitrile is that clear after seeing the carbonyl compound and HCN we understood about it is the nucleophilic addition reaction And we know that when carbonyl compound react with HCN, then it form the cyanohydrin. Cyanohydrin undergoes alpha hydroxy acid on acidic hydrolysis. This is the
एसिडिक हाइड्रोलिसिस, इट मींस बी इज द अल्फा हाइड्रोक्सी एसिड। क्लियर? चलो अब क्या करेंगे, अपन यहां से रिएक्शन लिखेंगे इसकी। देन व्हाट हैपन, देखिए, इट इज द सी एच थ्री सी डबल बॉन्ड ओ एच। व्हेन एस सी एन अटैक, इट इज द न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन। इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ट्रांसफर टू कार्बन एटम, सॉरी ऑक्सीजन एटम, एंड दिस ऑक्सीजन कैप्चर दिस हाइड्रोजन। देन इट गिव्स द सी एच थ्री एच सी ओ एच एंड साइनाइड। एंड आफ्टर द एसिडिक हाइड्रोलिसिस इट अंडरगोज सी डबल ओ एच। देन आवर कंपाउंड इज सी एच थ्री सी एच ओ एच एंड सी डबल ओ एच। क्लियर? दिस इज द दिस साइनोहाइड्रिन इज द ए एंड दिस एल्फा हाइड्रोक्सी एसिड इट इज द एल्फा हाइड्रोक्सी एसिड। क्लियर? इट इज द बी। एंड रीअरेंज द कार्बन, रीअरेंज दिस एल्फा हाइड्रोक्सी एसिड, इस एल्फा हाइड्रोक्सी एसिड को क्या करो आप, रीअरेंज करो। इट इज ए वेरी कॉमन कंपाउंड सी डबल ओ एच, दिस इज कार्बन, इट हैव द एच एंड ओ एच एंड रिमेनिंग पार्ट इज द सी एच थ्री, इट इज द लैक्टिक एसिड, इट इज द लैक्टिक एसिड। क्लियर? दिस इज द वे बाई विच एग्जामिनर आस्क द क्वेश्चन। एंड वाट इज द अदर वे, अदर वे इज द क्वेश्चन, हाउ विल यू प्रिपेयर लैक्टिक एसिड फ्रॉम एसिटल्डिहाइड, फ्रॉम एसिटल्डिहाइड। एग्जामिनर के पास दो रास्ते हैं ये क्वेश्चन पूछने के लिए। एक तो आपको इस तरह से दे दे, कंप्लीट द फॉलोइंग रिएक्शन, आइडेंटिफाई द ए एंड बी, एंड आफ्टर सीइंग द कार्बोनाइल कंपाउंड विद एस सी एन यू कैन टेक ए कॉन्सेप्ट इन आवर माइंड और वी कैन से फर्स्टली इट गिव द साइनोहाइड्रिन विच गोज ऑन एसिडिक हाइड्रोलिसिस, देन इट गिव्स द अल्फा हाइड्रोक्सी एसिड। व्हेन वी ड्रॉ द रिएक्शन मैकेनिज्म देन वी सी इट इज द साइनोहाइड्रिन एंड इट गिव्स द अल्फा हाइड्रोक्सी एसिड, बट आफ्टर रीअरेंज दिस कंपाउंड इट इज द लैक्टिक एसिड। सो वी कैन से बाई यूजिंग द एसिटल्डिहाइड एंड हाइड्रोजन साइनाइड वी फॉर्म साइनोहाइड्रिन। इफ साइनोहाइड्रिन अंडरगोज एसिडिक हाइड्रोलिसिस देन इट गिव्स द लैक्टिक एसिड। एंड दिस इज द अदर मोड बाय विच एग्जामिनर आस्क क्वेश्चन, हाउ विल यू प्रिपेयर लैक्टिक एसिड फ्रॉम एसिटल्डिहाइड, आप एसिटल्डिहाइड से लैक्टिक एसिड का फॉर्मेशन कैसे करोगे। इज दैट क्लियर? इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रिएक्शन। नेक्स्ट रिएक्शन विद सोडियम सल्फाइट, रिएक्शन विद सोडियम सल्फाइट, सी डबल बॉन्ड ओ प्लस एन ए एच एस ओ थ्री। क्लियर? इट इज द एस डबल बॉन्ड ओ, सॉरी, इट इज द एस ओ माइनस एन ए प्लस एंड डबल बॉन्ड ओ एंड दिस इज, सॉरी, डबल बॉन्ड और दिस इज ओ एच। क्लियर? दिस नेगेटिव चार्ज रिवर्ट टू बिटवीन ऑक्सीजन एंड सल्फर, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ऑन सल्फर इंक्रीज है, देन इट अटैक कार्बोनाइल कार्बन, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ट्रांसफर टू ऑक्सीजन एटम। क्लियर? एंड इट कन्वर्ट इंटू सी ओ माइनस, सॉरी, इस बॉन्ड का नहीं लेकर के अपन किसका लेंगे, इस बॉन्ड का लेंगे, दिस इज नेगेटिव चार्ज। क्लियर? एंड इट कन्वर्ट ओ माइनस और ये हो जाएगा आपके पास एस ओ थ्री माइनस एंड एन ए प्लस एंड दिस एच गोज टू एयर। इट इज द बाई सल्फाइट एडक्ट, इट इज द बाई सल्फाइट एडक्ट। क्लियर? एंड दिस बाई सल्फाइट एडक्ट आर डिकम्पोज ऑन वीक एसिडिक मीडियम, वीक एसिडिक मीडियम और वीक बेसिक मीडियम।
इट ऑल्सो गिव द सी डबल बॉन्ड ओ एंड एन ए एच एस ओ थ्री इट और वी कैन से देखिए रिएक्शन तो आपकी कहाँ तक थी, ये बाइसल्फाइड एडक्ट तक ही थी, क्लियर। वेन कार्बोनाइल कंपाउंड रिएक्ट विद सोडियम सल्फाइड देन इट गिव द बाइसल्फाइड एडक्ट। When this bisulfide adduct are treated with weak acidic or weak basic medium, then it revert to the carbonyl compound. It means reaction is, this reaction is reversible in presence of weak acidic or weak basic medium. What is the effect of this reversible in this medium? आप क्यों करवा रहे हो रिवर्सिबल, और इसे रिवर्सिबल होने से हमारा क्या बेनिफिशियल है, व्हाट इज द बेनिफिशियल टू रिवर्ट दिस रिएक्शन। सपोज सम इम्प्योरिटी आर प्रेजेंट इन दिस कार्बोनाइल कंपाउंड एंड द रिएक्शन इज गिव्स द सोडियम बाइसल्फाइड एडक्ट एंड आफ्टर इन प्रेजेंस ऑफ वीक एसिडिक और वीक बेसिक मीडियम दिस इज द प्योर कार्बोनाइल कंपाउंड, दिस इज द प्योर कार्बोनाइल कंपाउंड एंड इम्प्योरिटी रिमेन विद सोडियम बाइसल्फाइड, क्लियर। ड्यू टू दिस रिएक्शन इज यूज फॉर द प्योरिफिकेशन ऑफ कार्बोनाइल कंपाउंड द फॉर्मिंग बाइसल्फाइड डीकम्पोज इन वीक एसिडिक एज वेल एज बेसिक मीडियम इंटू कार्बोनाइल कंपाउंड। ड्यू टू दिस रिएक्शन यूज्ड फॉर द प्योरिफिकेशन ऑफ कार्बोनाइल कंपाउंड, इज दैट क्लियर। इफ एग्जामिनर आस्क ए क्वेश्चन इन एग्जाम व्हाई दिस रिएक्शन यूज फॉर द प्योरिफिकेशन ऑफ द कार्बोनाइल कंपाउंड, देन यू से By the addition of the sodium bisulfide on carbonyl compound, it gives the bisulfide adduct which is decomposed into and which is reversible, or we can say decomposed into carbonyl compound. Impurities are goes from with sodium bisulfide and we get the pure carbonyl compound. Remaining two reactions we study in our above lecture. Thank you and have a nice day.